Hello class, how are you all? I hope you all are doing good. So students, welcome once again to your GK class. I, Anchal Singh, welcoming you all once again to your GK class. So students, in our previous session, we were doing unit number 7 of your GK syllabus, that was sports. Okay, and today we are going to start with one of the topic from the same unit, sports, that is Olympics know-how. Okay, so that is the next topic that we are going to start today. Okay, so the topic is Olympics know-how, given at page number 38. So all of you kindly open your books at page number 38, that is Olympics know-how. Okay, so I'll just write down the topic on the board and all of you just open your books, that is Olympics know-how, given at page number is 38. The page number is 38. Okay, so what is the meaning of the topic Olympics know-how? So is topic ka meaning kya hai, that what is the meaning of it? Olympics know-how means that we are going to discuss about the various Olympics ke baare mein baat karenge. Olympics ko jano ki what is Olympics, Olympics hoti kya hai, use jaane. Olympics know-how means let's know about the Olympics, Olympics ko jante hain. Okay, so in this you are going to learn several things about the various things about the Olympics. Ki Olympics kya hai? Olympics is a game. Olympics hoti kya hoti hai? That is, the Olympics are the game. Ki Olympics kya hoti hai? Games hoti hai. Okay, that is jo ki har 4 saal mein hoti hai usme. Okay, and isme bahut sari countries, near about 204 countries participate karti hai. Near about, matlab kabhi 204 to zyada kam hoti rehti hai beta. Okay, that doesn't mean this definite is ki jo number hai wahi rahega. So so after every 4 years, so near about 200 and plus countries, they participate in this Olympics games. Okay, and this competition held in every 4 years, and it is hosted by the different countries. So alag alag countries hain wo ye Olympics ko hi jo ye Olympics game ka festival hai. This is a festival of games. So jo khel hain, jo games hain, unka ek festival hai. कि जो कि हर 4 साल में एक बार आता है. ओके, सो दिस ओलंपिक्स, एज यू नो दैट आई हैव टोल्ड यू दैट दिस ओलंपिक्स इज हेल्ड आफ्टर एवरी इन एवरी 4 ईयर, एंड हर बार कोई अलग कंट्री इट होल्ड्स दिस ओलंपिक. अलग अलग कंट्री है वो ओलंपिक्स मतलब ऑर्गेनाइज करती है. सो एवरी ईयर, सॉरी, इन एवरी 4 ईयर्स डिफरेंट कंट्रीज दे ऑर्गेनाइज द ओलंपिक्स इवेंट. ओके, इट इज होस्टेड बाय द डिफरेंट कंट्रीज. ओके, एंड जो ओलंपिक्स होस्ट करती है, दे हैव टू मेक द अरेंजमेंट्स फॉर ऑल द स्पोर्ट्स. ओके, फॉर द स्पोर्ट्स इक्विपमेंट. ओके, तो उनके लिए उनको सभी स्पोर्ट्स इक्विपमेंट की क्या करनी पड़ती है, दे हैव टू. सो ओलंपिक्स गेम हर बार कोई अलग अलग जो कंट्रीज है दे होस्ट इट, एंड दे वेरियस अरेंजमेंट्स फॉर द ओलंपिक प्लेयर्स एंड ओलंपिक इक्विपमेंट्स, ये सब वो कंट्री है जो होस्ट करी है, दे हैव टू मेक अरेंजमेंट फॉर इट. ओके, सो इसी तरह से गेम्स होती हैं आफ्टर एवरी 4 ईयर, एंड दीज गेम्स आर एट वेरी हाई लेवल, मतलब नेशनल गेम्स हैं, सॉरी दीज आर द वेरियस गेम्स. इसमें सिर्फ एक पर्टिकुलर गेम नहीं होती, इसमें बहुत सारी गेम्स होती हैं बेटा. ओके, जस्ट लाइक शॉर्ट पुट, एथलेटिक्स एंड शॉर्ट, मतलब बहुत स्विमिंग, मतलब बहुत गेम्स होते हैं. सो दिस इंक्लूड्स लॉट्स ऑफ गेम्स इन इट. ओके, सो इसमें बहुत सारे जो पार्टिसिपेंट्स है फ्रॉम द अलग डिफरेंट कंट्रीज दे पार्टिसिपेट इन इट. तो अलग अलग कंट्रीज से अलग अलग पार्टिसिपेंट्स है जो पार्टिसिपेट करते हैं इस गेम्स में. ओके, सो नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द वेरियस. ओके, सो नाउ द टिटबिट इज गिवन हियर. फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स रीड दैट वन. द फर्स्ट ओलंपिक्स वर हेल्ड इन ग्रीस मोर देन 3000 ईयर्स अगो at a place called Olympia.
ओके, तो देखिए वो क्या कह रहे हैं, जो सबसे पहली ओलंपिक्स गेम हुई थी वो कहाँ हुई थी, ग्रीस में, और आज से नियर अबाउट 3000 इयर्स अगो, मतलब आज से नियर अबाउट 3000 साल पहले जो है ओलंपिक की गेम्स हुई थी इन द ग्रीस। सो अबाउट मोर देन 3000 इयर्स अगो दिस ओलंपिक गेम्स वर हेल्ड इन द ग्रीस ओनली, ओके, और ये जिस जगह पे ये गेम्स हुई थी उनको, उस जगह का नाम क्या है, द नेम ऑफ दैट प्लेस इज ओलंपिया, दिस इज द नेम ऑफ द प्लेस दैट इज ओलंपिया। सो ओलंपिया इज द प्लेस वेयर द फर्स्ट ओलंपिक्स गेम्स वर हेल्ड, एंड इट वॉज हेल्ड, द नेम ऑफ द ईयर इज ऑल्सो नॉट गिवन हियर, तो ईयर का नेम नहीं दिया कि कौन सी ईयर में हुई थी, बट ये 3000 साल पहले ओलंपिया एक जगह है वहां हुई थी। ओके, सो नाउ अनदर टिडबिट इज हियर, पीरे बैरन द कोटबिन इज कॉल्ड द फादर ऑफ मॉडर्न ओलंपिक्स एज द ओलंपिक्स गेम्स वर स्टेज्ड बिकॉज ऑफ हिज एफर्ट्स, द फर्स्ट मॉडर्न ओलंपिक गेम्स वर हेल्ड इन एथेंस इन 1896। सो देखिए अभी हमने बात की, जो पहली ओलंपिक गेम्स हुई थी वो हुई थी ओलंपिया, जो कि ग्रीस में है, आज से 3000 साल पहले। बट जो मॉडर्न ओलंपिक, दैट वॉज द ओलंपिक गेम्स जो स्टार्ट हुई थी, बट जो मॉडर्न, जो आजकल जो ओलंपिक गेम्स हैं, दोज वर स्टार्टेड इन द ईयर, सॉरी, जो सबसे पहले हुई थी वो हुई थी एथेंस। सो द फर्स्ट मॉडर्न ओलंपिक्स गेम्स वर हेल्ड इन द एथेंस इन द ईयर 1896। तो 1896 में सबसे पहली मॉडर्न ओलंपिक्स गेम्स हुई थी, एंड पीरे बैरन द कोटबिन, ओके, इनको बोला जाता है, इज नोन एज द फादर ऑफ मॉडर्न ओलंपिक्स। सो दिस इज द नेम ऑफ द पर्सन हु इज नोन एज द फादर ऑफ मॉडर्न ओलंपिक्स, ओके। सो फादर ऑफ ओलंपिक्स मीन्स इन्होंने ही ये जो ओलंपिक्स हैं, ओके, इसकी शुरुआत की थी। सो जो मॉडर्न ओलंपिक्स है, दिस वॉज स्टार्टेड बाय पीरे बैरन द कोटबिन, ओके, एंड दैट्स वाई ही इज नोन एज द फादर ऑफ मॉडर्न ओलंपिक्स। नाउ द फर्स्ट मॉडर्न ओलंपिक्स वर हेल्ड इन द एथेंस इन द ईयर 1896, एज आई हैव टोल्ड यू कि जो सबसे पहली मॉडर्न ओलंपिक्स गेम्स हुई थी वो हुई थी एथेंस में, एंड इन द ईयर 1896। ओके, यू नो दैट दीज ओलंपिक्स गेम्स आर हेल्ड इन टू, मतलब दो तरह की ओलंपिक्स गेम होती है, दैट इज विंटर ओलंपिक्स एंड द समर ओलंपिक्स, ओके। तो इनका टाइम इंटरवल अलग, मतलब विंटर ओलंपिक्स अलग होती हैं, समर ओलंपिक्स अलग होती हैं, इनका टाइम टू ईयर्स के गैप पे ये होती हैं, ओके, सॉरी नॉट टू, फोर ईयर्स के गैप्स पे होती हैं, ओके। सो दीज आर द टू टाइप्स ऑफ द ओलंपिक्स, दैट इज द विंटर ओलंपिक्स एंड द मॉडर्न, सॉरी, समर ओलंपिक्स। अदर देन दैट देर आर सम पैरा ओलंपिक्स, तो पैरा ओलंपिक गेम्स भी होती हैं, इफ यू हैव एवर हर्ड अबाउट इट। सो पैरा ओलंपिक्स गेम्स क्या होती है बेटा, इसमें क्या होते हैं, जो द प्लेयर्स, दोज हु आर फिजिकली डिसेबल्ड, द पर्सन्स और द प्लेयर्स, दोज हु आर फिजिकली डिसेबल्ड, दे पार्टिसिपेट इन दिस पैरालंपिक गेम्स। सो पैरालंपिक्स गेम में जो फिजिकली डिसेबल्ड लोग होते हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं। इफ यू हैव सीन, बहुत सारे जो सोल्जर्स हैं, दोज, मतलब जिन्होंने अपने पैर या हाथ किसी तरह किसी वॉर के दौरान खो दिए हैं, सो उनको वो, दे पार्टिसिपेट इन दैट पैरालंपिक्स गेम, ओके। बहुत सारे मैंने अभी रिसेंटली आई हैव सीन मोस्ट ऑफ द गेम्स इन द ऑन द यूट्यूब, सो यू मस्ट वॉच दैट हाउ दे आर गोइंग, देवर प्लेइंग, देवर फिजिकली डिसेबल्ड बट देवर प्लेइंग बास्केटबॉल, फिजिकली डिसेबल्ड थे लेकिन वो क्या खेल रहे थे, देवर प्लेइंग द बास्केटबॉल। सो देखिए दैट इज देयर, वो इनका पैशन है दैट दे वॉन्ट टू बी द प्लेयर्स, ओके, वेदर दे आर फिजिकली डिसेबल्ड, बट उन्होंने अपनी ये कमी किसी के, मतलब उन्होंने उस कमी को अपने एज अ स्ट्रेंथ को लिया, ठीक है, जो उनके अंदर जो कमी है उसको दे हैव टेकन इट एज देयर स्ट्रेंथ, इन स्पाइट ऑफ टेकिंग देयर वीकनेस दे हैव टेकन इट एज देयर स्ट्रेंथ। सो नाउ दे आर द प्लेयर्स ऑफ अ पैरा ओलंपिक्स गेम्स, ओके। सो बहुत, नॉट ओनली द मेन आर देयर, वुमेन्स आर ऑल्सो देयर हु आर पार्टिसिपेटिंग इन द पैरा ओलंपिक्स गेम्स, ओके। चलिए नाउ we are going to start with the questions that is given in our book, starting with the first one. What does the Olympic motto CTS, LTS, 40S means? So this is the motto, okay, this is the motto of Olympics game. The motto is
ओके तो देखिए इसका नाम द मोटो इज सीटीएस सी आई टी आई यूएस सीटीएस एल टी एस एंड थर्ड वन इज फोर टी एस एफ ओ आर टी आई यूएस सीटीएस एल टी एस फोर टी एस ओके सो दिस इज द मोटो ऑफ पैरालंपिक गेम्स. ये पैरालंपिक गेम्स का क्या है मोटो है. सो इसका व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इट व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सीटीएस एल टी एस एंड फॉर टी एस. सो इट मीन्स फास्टर हायर एंड स्ट्रॉन्गर फास्टर हायर एंड स्ट्रॉन्गर. सो दिस इज द मीनिंग ऑफ दिस मोटो ऑफ मोटो ऑफ दिस ओलंपिक गेम्स. तो जो ये ओलंपिक्स गेम है इनका ये मोटो है दैट इज सीटीएस एल टी एस एंड फॉर टी एस. एंड नाउ व्हाट डज मीन इट मीन्स फास्टर हायर एंड स्ट्रॉन्गर. सो यू हैव टू बी वेरी फास्ट ओके वैन यू आर परफॉर्मिंग इन पैराओलंपिक गेम्स सॉरी इन द ओलंपिक्स गेम्स. सो वैन यू आर परफॉर्मिंग इन ओलंपिक गेम्स यू नीड टू बी फास्टर यू नीड टू बी हायर एंड यू नीड टू बी स्ट्रॉन्गर. तो देखिए कुछ गेम्स हैं जिसमें आपको स्ट्रांग होना पड़ेगा कुछ गेम्स हैं उसमें आपको हाई ऊंचा होना पड़ेगा और कुछ में है आपको तेज होना पड़ेगा. जैसे कि इफ यू टॉक अबाउट द एथलेटिक्स जिसमें रेसिंग की हम बात करें और एथलेटिक्स की बात करें रेस की बात करें सो रेस में क्या होता है दे नीड टू बी फास्टर द पर्सन हु इज फास्टर दैट पर्सन इज डेफिनेटली गोइंग टू विन दैट कॉम्पिटिशन. ओके So you need to be faster if you want to participate in an athletics or you know race. Second is higher. So there are high jump. Okay, high jumps होते हैं आपने देखा होगा. So you need to be high jump के लिए आपको क्या होना पड़ेगा आपको ऊंची छलांग लगानी होगी. Okay, so this is higher means for you have to be very high if you want to make and participate in any competition that means high jump. Third is the stronger. So you need to be stronger. ओके जैसे कि अच्छा जो शॉर्ट पुट है उसको फेंकने के लिए यू नीड टू बी स्ट्रॉन्गर. ओके फॉर द जेवलिन थ्रो यू नीड टू बी स्ट्रॉन्गर बिकॉज इट नीड्स लॉट्स ऑफ एनर्जी टू थ्रो अ जेवलिन इट्स नीड लॉट्स ऑफ एनर्जी टू थ्रो अ शॉर्ट पुट. शॉर्ट पुट क्या होते हैं गोल्स होते हैं लोहे की बॉल उनको उसको फेंकना होता है और जिसका दूर जाता है दैट पर्सन इज द विनर. ओके जेवलिन इज जस्ट लाइक एक भाला होता है उसको उनको अपने हाथ में पकड़ के फेंकना होता है. ओके एंड फॉर दैट दे नीड एनर्जी और जितनी जोर से वो फेंकेंगे उतनी दूर वो जाएगा एंड जिसका सबसे आगे जाता है दैट पर्सन इज द विनर. उसके अलावा दैट इज रेसलिंग इज ऑल्सो देयर स्विमिंग इज ऑल्सो देयर. सो देर आर लॉट्स ऑफ गेम्स दैट कम्स इन द ओलंपिक स्कीम. सो दिस मोस्ट ऑफ दिस मोटो ऑफ दिस ओलंपिक गेम सिग्निफाइज दैट यू मस्ट बी स्ट्रॉन्गर यू शुड बी स्ट्रॉन्गर यू शुड बी फास्टर एंड यू शुड बी हायर. ओके सो वेन यू आर पार्टिसिपेटिंग इन एन ओलंपिक गेम सो द मोटो मीन्स The answer of the first one is faster, higher, stronger. That is faster, higher, faster, higher, stronger. Faster, higher, stronger. Okay? Second one is which city hosted the 2016 summer Olympics games. जैसे कि मैंने आपको बताया था there are two types of Olympics games summer Olympics and winter Olympics. Okay now the question is which city hosted the 2016 summer Olympics game. तो जो 2016 में summer Olympics game हुई थी वो कौन सी city में हुई थी. So, which city hosted the 2016 Summer Olympics game? That is Rio de Janeiro. So, this is the name of the city where the 2016 Summer Olympics game were held. And the name of the place is Rio de Janeiro. R-I-O. Rio de Janeiro. This is the place where the 2016 ओलंपिक्स गेम्स वर हेल्ड जहां पे 2016 की जो समर ओलंपिक्स गेम जहां पे हुई थी दैट इज रियो डी जेनेरियो दिस इज द नेम ऑफ द सिटी. थर्ड एट एन इंटरवल ऑफ हाउ मेनी इयर्स आर द मॉडर्न ओलंपिक्स गेम हेल्ड.
सो जो मॉडर्न ओलंपिक्स गेम्स हैं वो कितने साल के इंटरवल के बाद होती हैं? सो द मॉडर्न ओलंपिक्स गेम दे हेल्ड आफ्टर एवरी 4 years. सो जो मॉडर्न ओलंपिक्स गेम्स है दे हेल्ड आफ्टर एवरी 4 years. सो द मॉडर्न ओलंपिक्स गेम्स दे हेल्ड आफ्टर द आफ्टर एवरी इंटरवल ऑफ एवरी 4 years. तो हर 4 साल के बाद जो मॉडर्न ओलंपिक्स गेम्स है जो होती हैं. सो दैट इज 4 years. F O U R 4 years. Okay. So the modern Olympic games are held after every 4 years. Okay. The question देखिए जितने भी questions इसमें हैं that can come in the form of true false, that can come in the form of question answers, in the form of blanks, in the form of matching. So whatever form it will come, that you must know the complete answer. आपको पूरा answer के complete answer आपको समझ होनी चाहिए. Don't try to cram it. Just revise it. Just learn it. Okay. Next. In which sports has India won the most number of medals at the Olympics? India ने सबसे ज्यादा medals, और sorry Olympics game में India ने सबसे ज्यादा medals कौन सी game में जीते हैं? So in which sports India won the most number of medals in Olympics? तो Olympics में सबसे ज्यादा मेडल इंडिया ने कौन सी गेम में जीते हैं? दैट इज अवर नेशनल गेम हॉकी. सो हॉकी इज द नेशनल गेम ऑफ इंडिया एंड इंडिया हैज वॉन मोस्ट ऑफ इट्स मेडल इन द गेम हॉकी ओनली इन द ओलंपिक्स. तो अलग अलग ओलंपिक्स में इंडिया ने अलग अलग ओलंपिक्स में इंडिया ने हॉकी में सबसे ज्यादा मेडल्स हैं जो जीते हैं. सो इंडिया हैज वॉन द मोस्ट नंबर ऑफ मेडल्स in the game hockey in Olympics. Okay, so the name of the game is hockey. That is our national game. That is hockey. HOCKEY. So India won most number of medals in the game hockey. Clear? Fifth one. What do the 5 rings of the Olympic flag and the Olympic symbol stands for? Okay, आपको पता है जो Olympic games होती हैं उसमें 5 rings होते हैं 5 अलग अलग colors के. They were in the green, red, yellow, blue and black. तो ये 4-5 colors में जो अलग अलग rings बने होते हैं. So there are the 5 rings. Okay, I'll just erase. So you can just write the answers from 1 to 4 here by pausing the video here only. Okay. सो इन द ओलंपिक्स में क्या होता है बच्चे? ओके, सो यू हैव सीन, यू मस्ट हैव सीन, तो ओलंपिक्स गेम में ऐसे 5 रिंग्स बने होते हैं. एंड दीज 5 रिंग्स आर ऑफ 5 डिफरेंट कलर्स. कौन कौन से कलर्स के होते हैं? दे आर इन ब्लू, येलो, red, okay, maybe the series is incorrect, then it's blue, green and the black. I think ये ही 5 कलर के जो rings होते हैं अलग अलग. Okay, so these are the 5 rings. Okay, तो जो Athens जो जगह है जहां पे सबसे पहला मॉडर्न ओलंपिक्स गेम हुआ था वहां का जो स्टेशन है, जो हम रेलवे स्टेशन की बात करें, तो वहां पे आई हैव सीन इन समवेयर इन द यूट्यूब चैनल द यूट्यूब दैट इस तरह की जो रिंग्स है उस स्टेशन पे भी बनी हुई है. ओके, सो दिस इज दिस काइंड ऑफ रिंग इज ऑल्सो मेड ऑन द स्टेशन ऑफ रेलवे स्टेशन ऑफ एथेंस. सो जैसे कि जो ये 5 रिंग्स जो ओलंपिक फ्लैग में और ओलंपिक सिंगल में सॉरी सिंबल में बनी होती है, सो वॉट इज द मीनिंग ऑफ दिस 5 रिंग्स? सो ये 5 रिंग्स दो दैट आर मेड ऑन द ओलंपिक फ्लैग्स एंड ऑन द ओलंपिक सिंबल. सो वॉट डज दिस 5 रिंग्स स्टैंड फॉर? So it means the 5 inhabited continents of the world. The 5 inhabited continents of the world. ये जो 5 रिंग्स होते हैं इनका मतलब क्या है? The meaning of this 5 रिंग्स that are being made, that are being used as the symbol of Olympics or that are being used, that are being made on the जो कि ओलंपिक्स का फ्लैग है उस पर भी बना होता है. So it means the 5 inhabited continents of the world, जो दुनिया के 5 कॉन्टिनेंट्स हैं
ओके उनके बारे में है कि दैट दे आर ज्वाइंटली अटैच्ड टू ईच अदर ड्यूरिंग दिस ओलंपिक गेम्स. सो द एज आई हैव टोल्ड यू दैट द प्लेयर्स द स्पोर्ट्स पर्सन फ्रॉम द डिफरेंट कंट्रीज ऑल अराउंड द वर्ल्ड. सो नियर अबाउट 200 प्लस कंट्री 200 से ज्यादा जो कंट्रीज हैं दे पार्टिसिपेट इन दिस ओलंपिक गेम्स. तो इस जो ओलंपिक गेम्स होती है इसमें नियर अबाउट 200 से ज्यादा जो कंट्रीज है वो पार्टिसिपेट करती हैं. सो दैट मीन्स दे आर टेलिंग अस दैट दे आर टोटली यूनाइटेड. ओके एंड दिस इज द मैसेज दैट इज बीइंग पास बाय दिस 5 रिंग्स. ओके सो दैट द 5 इनहैबिटेड कॉन्टिनेंट्स ऑफ द वर्ल्ड. सो दैट इज द आंसर ऑफ द 5th वन. सो द आंसर ऑफ द 5th वन इज द 5 inhabited the 5 inhabited continents of the world. The 5 inhabited continents of the world. This is the meaning of the logo of or the symbol of the Olympic Games. Okay. Next. Okay. Now in the next, draw lines to match the following. Okay. So draw lines to match the following. The next is the matching that is given. Okay. Now you have to match it. Okay. I'll just write the answer in the front and you can just match it or you can just write ABCD whatever you want. Starting with the first one, 2000 Olympics mascot. Okay, the first one is 2016 Olympics mascot. तो 2016 में जो Olympics हुए थे उसके mascot क्या था. So what was the name, what was the mascot. मैस्कॉट क्या होते हैं. ओके सो मैस्कॉट्स क्या दे आर जस्ट काइंड ऑफ कार्टून कैरेक्टर्स और सम काइंड ऑफ कैरेक्टर्स जो कि यूज किए जाते हैं. ओके इट इज नॉट अ सिंबल या लोगो नहीं होते बेटा. वो एक तरह से दीज आर द एक सिंबल होता नहीं है बट इसको आप कह सकते हैं कि एक शो करता है दैट रिप्रेजेंट्स द दैट पर्टिकुलर गेम. जैसे कि हमारे इंडिया में जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुई थी उसमें द मैस्कॉट वॉज अ स्मॉल एक जो बेबी एलिफेंट होल्डिंग अ रेड जो रेड लैम्प जो लालटेन जिसको तो एक छोटा सा बेबी एलिफेंट कार्टून. द मोस्टली दीज एस्कॉट्स आर इन द फॉर्म ऑफ द कार्टून कैरेक्टर्स. तो मोस्टली जितने भी मैस्कॉट्स होते हैं ये कार्टून कैरेक्टर्स ऐसे दिखते हैं. जैसे कि इंडिया में जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुई थी तो उसमें जो मैस्कॉट था दैट वॉज अ स्मॉल बेबी एलिफेंट and that baby elephant is holding a red lantern in his hand. तो वो रेड कलर का एक लालटेन अपने हैंड में लेके खड़ा हुआ था. सो एंड वियरिंग अ हैट एंड कोट एंड पैंट. सो वो उसका मैस्कॉट था. सो मैस्कॉट इज जस्ट रिप्रेजेंटिंग कार्टून कैरेक्टर दैट रिप्रेजेंट दैट पर्टिकुलर गेम. तो हर गेम के अलग अलग जो मतलब जितनी भी ओलंपिक्स होती हैं अलग जितनी भी जगह पे हर आफ्टर 4 years समर ओलंपिक्स या विंटर ओलंपिक्स जो भी होती हैं और द कॉमनवेल्थ और द एशियन गेम्स. तो देखिए जो एशियन गेम्स हैं कॉमनवेल्थ गेम्स हैं नेशनल गेम्स हैं या पैरालंपिक्स इन सब में अलग अलग दे आर रिलेटेड टू ईच अदर बट देयर नेम इज डिफरेंट. तो इसमें अलग अलग जो कंट्रीज की जो प्लेयर्स हैं दे पार्टिसिपेट ओके इन द डिफरेंट गेम्स. ओके सो जो कॉमनवेल्थ गेम्स में इंडिया में हुई थी उसमें ये मैस्कॉट था दैट वॉज अ बेबी एलिफेंट होल्डिंग अ रेड लालटेन इन हिज हैंड. सो जस्ट लाइक दैट सो देर वॉज अ मैस्कॉट फॉर द 2016 ओलंपिक्स. तो 2016 में जो ओलंपिक्स हुए थे उसमें भी एक मैस्कॉट था. सो वॉट वॉज द नेम ऑफ दैट मैस्कॉट. सो द नेम ऑफ दैट मैस्कॉट वॉज विनीसियस. ओके द नेम ऑफ दैट मैस्कॉट वॉज विनीसियस. ओके सो दिस वॉज द नेम ऑफ द मैस्कॉट. Okay, so you can just see. Okay, I'll just show you now here. You can see the mascots here. The picture in your book. These are the mascots of the various games. तो अलग अलग जो ओलंपिक्स गेम्स होती हैं हर 4 साल में उनके अलग अलग मैस्कॉट्स होते हैं. सो दीज आर ऑल्सो द मैस्कॉट्स ऑफ वन ऑफ द
Olympics game that have already been held. So the 2016 Olympic mascot was a Vinicius. Vinicius. Vinicius was the mascot of 2016 Olympics game. Okay. Moving to the second one. That is 2016 Olympics were held in. 2016 Olympics were held in जो 2016 की जो ओलंपिक्स हुई थी वो कहाँ हुई थी. सो 2016 ओलंपिक्स वर हेल्ड इन, यस हमें जगह बतानी है जहां पे 2016 की ओलंपिक्स हुई, दैट इज इन रियो डी जेनेरियो. ओके, जैसे कि अभी हमने पहले भी किया था कि 2016 में जो समर ओलंपिक्स हुई थी दैट वॉज हेल्ड, दैट इज द नेम ऑफ द सिटी, दैट वॉज रियो डी जेनेरियो. सो 2016 ओलंपिक्स वर हेल्ड इन रियो डी जेनेरियो, दिस इज द नेम ऑफ अ सिटी, दैट इज रियो, आर आई ओ रियो डी जेनेरियो, जे ए एन ई आई आर ओ. सो दिस इज द नेम ऑफ द सिटी where the 2016 Olympics game were held. Okay, next 2020 Olympics will be held in, जो होने वाली थी लेकिन इस साल हुई नहीं, आपको पता है ड्यू टू दिस पैनडेमिक कोरोना वायरस. सो द वेरियस गेम्स जैसे कि हमारा आईपीएल है वो भी कैंसिल हो गया था. तो जो आईपीएल है नॉर्मली ये होता है इन द मंथ ऑफ अप्रैल, बट इस साल ये हुआ है अभी नवंबर में, सेप्टेम्बर से स्टार्ट हुआ है एंड इट इज गोइंग थ्रू नाउ. सो जस्ट लाइक दैट बहुत सारी गेम्स ऑल अराउंड द वर्ल्ड होनी थी, बट गेम्स होनी थी एंड अलग अलग जो इंटरनेशनल गेम्स जो होते क्रिकेट वगैरह सबके टूर्नामेंट्स होने से, बट ऑल आर बीइंग कैंसल्ड ड्यू टू दिस कोरोना. ओके, बट जो 2020 की ओलंपिक्स गेम्स थी वो होना डिसाइड कहाँ हुई थी, दो इट वॉज नॉट हेल्ड बट ये कहाँ सोची गई थी दैट इट विल बी हेल्ड. सो 2020 ओलंपिक्स विल बी हेल्ड इन टोक्यो. सो इट वॉज ऑलरेडी प्लान्ड बट इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया, दैट इज अ डिफरेंट थिंग. सो इट मे बी हो सकता है कि नेक्स्ट जल्दी ही, जैसे कि आईपीएल हुआ है तो जल्दी मिलते हमें भी देखने को मिले. ओके, सो दैट इज द थर्ड वन. 2020 ओलंपिक्स विल बी हेल्ड in Tokyo, that is Japan. Tokyo is the name of city that is in Japan. Okay, next fourth, 2012 Olympics were held in. 2012 mein Olympics kahan hue the? So 2012 Olympics were held in. So, जो 2012 में ओलंपिक्स हुए थे दैट वॉज हेल्ड इन लंडन. सो 2000 ओलंपिक्स वॉज हेल्ड इन लंडन, एल ओ एन डी ओ एन, दैट वॉज हेल्ड इन लंडन. ओके, लास्ट 2012 ओलंपिक्स मैस्कॉट, अगेन मैस्कॉट 2012 में जो ओलंपिक्स के मैस्कॉट हुआ था उनका क्या नाम था. सो 2012 ओलंपिक्स मैस्कॉट का नाम था वेनलॉक एंड मैजेविले. ओके, सो दीज आर द टू कैरेक्टर्स एज यू कैन सी. सो दीज आर द वेनलॉक एंड द मैजेविले एंड दिस इज द मैस्कॉट ऑफ द 2016 ओलंपिक्स गेम. ओके, सो 2012 Olympics mascot. इनके नाम क्या थे? The name of the mascots of the 2012 Olympics are Wenlock and Mandeville. Okay, Wenlock, W-E-N-L-O-C-K, Wenlock and
मेडिबल एम ए एन डी ई बी आई डबल एल ई. ओके सो दिस इज द नेम ऑफ द मैस्कॉट ऑफ 2012 ओलंपिक्स. ओके सो विद दिस वी हैव कंप्लीटेड दिस चैप्टर एज वेल. सो आई एम जस्ट एंडिंग द सेशन हियर ओनली क्लास. ओके सो आई विल सी यू अगेन वेरी सून इन अवर नेक्स्ट सेशन. सो टिल देन एवरीबॉडी हैव अ गुड डे.